देख रहे हैं स्वतंत्र प्रभात समाचार प्रीति शुक्ला के साथ। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता की ग्राउंड जीरो से ये खास रिपोर्ट। किसानों के समर्थन में विपक्षी दलों ने किया प्रदर्शन। किसानों के समर्थन में आज राजनीतिक दल के लोगों ने चक्का जाम की घोषणा की थी, लेकिन यूपी और उत्तराखंड में चक्का जाम किसानों ने ना करने की बात कही थी। लेकिन आज जालौन में बीजेपी को छोड़ समस्त राजनीतिक दलों ने आंशिक रूप से चक्का जाम करते हुए राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन एडीएम प्रमिल कुमार को देते हुए तीनों कृषि बिल वापस किए जाने की मांग की है। जालौन के झांसी कानपुर नेशनल हाईवे 27 स्थित बड़ा गांव पर किसानों के समर्थन और तीनों कृषि बिल को वापस किए जाने की मांग को लेकर विपक्षी दलों ने आंशिक रूप से चक्का जाम किया। इस प्रदर्शन में लेफ्ट, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी तथा अन्य विपक्षी दल शामिल थे। विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजकर मांग की है कि केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा जो बिल लाया गया है वो किसानों के हित में नहीं है या सीधे व्यापारियों और पूंजीपतियों को लाभ देने वाला बिल है। सरकार तत्काल इस बिल को वापस ले और किसानों से बातचीत कर स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करे। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू हो जाने से किसानों को ज्यादा फायदा पहुंचाएगी और ये किसानों के हित में होगा। सरकार लगातार किसानों के साथ छल कर रही है और अपनी हठ धर्मिता अपना रही है। यदि सरकार किसानों की बात नहीं मानती है तो यह आंदोलन लगातार जारी रहेगा। धरना प्रदर्शन किया, इसका क्या उद्देश्य है? देखिए, ये धरना प्रदर्शन ये हम लोगों का चक्का जाम का कार्यक्रम है। पिछले कई दिनों से राकेश टिकैत साहब ने जब आह्वान किया था तो हम लोग चक्का जाम के मूड में थे। आज जो है कल शाम को जो है राकेश टिकैत ने उसको कैंसिल कर दिया है। उत्तर प्रदेश में 5 प्रदेशों में कैंसिल किया है। वो हमारा जो है आज प्रोग्राम चल रहा था। आपके जो है जिले में कई जगह जो है आज चक्का जाम होता, लेकिन इस चक्का जाम न होने से हमारे जिले का और प्रदेश का किसान नाखुश है, आज उदास है। तो इसको लेकर आपकी क्या मांगे हैं? देखिए, मांग क्या है कि जब तक हम लोग किसान भाई हैं, जब तक कृषि कानून बिल वापस नहीं होगा तब तक हम लोग चुप बैठने वाले नहीं है। जिस दिन हमारे नेता राकेश टिकैत जी जो है आह्वान कर देंगे उस दिन हम अभी हमारी पंचायतें चल रही हैं गांव बाई गांव। जिस दिन हमारी जो है महापंचायत का आयोजन होगा, उस महापंचायत में आयोजन किया जाएगा। उस महापंचायत के बाद जो भी राकेश टिकैत साहब हम लोगों को आह्वान कर देंगे, हम लोग 40 गांव की पंचायत को लेकर के यदि वो दिल्ली आने की बात करेंगे तो हम लोग दिल्ली पहुंचेंगे। यदि किसान भाइयों के लिए हमारे खून का एक एक कतरा भी अगर काम आए तो हम अपने आप को सौभाग्यशाली समझेंगे। आप लोगों का धरना दिया गया है यहाँ पर बड़ा गांव पर, क्या इसके उद्देश्य था? ये किसान जो आदेश था, किसान नेताओं का जो बॉर्डर पे वहाँ संघर्ष कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, उनका फरमान था कि 6 फरवरी को पूरे देश में चक्का जाम किया जाएगा। उसी के तहत हमने यहाँ पर धरना किया था और उन्हीं का आदेश हुआ कि नहीं, अब उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में चक्का जाम नहीं किया जाएगा, केवल ज्ञापन दिया जाएगा। तो आज हम लोगों ने चक्का जाम का जो हमारा फैसला था वो वापस लिया उनके आदेश के अनुसार और प्रशासन को ज्ञापन दिया। क्या मांगे थी आपको जिसको लेकर आप धरना दिया? केवल मांगे ये थी हमारी, जो किस कानून है तीनों ये वापस लिए जाए, एमएसपी पर कानून बनाया जाए और जो आंदोलन के दौरान जो किसान और पत्रकार शहीद हुए हैं इन्हें मुआवजा दिया जाए और इनके खिलाफ जो मुकदमे दर्ज किए गए हैं वो वापस लिए जाए। आगे की क्या रणनीति है इसको? आगे की रणनीति उनके ऊपर निर्भर है जो वहाँ आंदोलन कर रहे हैं। जैसा वो आदेश देंगे हम उसी के अनुसार निर्णय लेंगे। आप काले झंडा किया जा रहा है, क्या पूरा प्रकरण है और ये सर इनकी क्या प्रमुख मांगे हैं? सभी दल के लोग यहाँ आए हुए हैं। इसमें किसान कम हैं, राजनीतिक पार्टी के लोग ज़्यादा हैं। इन लोग 3 जो कानून बने हुए हैं कृषि कानून, उसके विरोध में ये लोग चक्का जाम तो नहीं किए हैं, रोड के किनारे बैठ करके विचार विमर्श कर रहे हैं और बातों कर रहे हैं। क्या प्रमुख मांगे इनकी? प्रमुख मांगे जैसा आप अवगत हैं इन लोगों का कि है भाई तीनों कानून वापस हों
कब तक सर धरना जारी रहेगा? प्रशासन क्या धरना इन लोगों ने अभी कहा कि हम लोग चक्का जाम नहीं करेंगे, अपने उन्होंने अनाउंस भी कर दिया, हम लोगों से भी कहा है, तो अब चक्का जाम यहाँ पर तो नहीं होगा। ठीक, थैंक यू। लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाएं और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए स्वतंत्र प्रभात समाचार को सब्सक्राइब करें।